हेलो अस्सलाम वालेकुम। सीना जाम होने की सूरत में और कफ इन्फेक्शन के लिए जो हल्दी वाला दूध आज हम बना रहे हैं, इसमें 1 कप हमने मिल्क लिया है, 2 पिंच हल्दी ली है, 1 टीस्पून शुगर लिया है, 2 लौंग लिए हैं और 1 अदद काली मिर्च का दाना लिया है। इसको 2 जोश देकर हम पका लेंगे। ये सीना जाम होने की सूरत में, बच्चों को इन्फेक्शन की सूरत में, फ्लू, नज़ला, हर चीज़ के लिए बहुत ही बेहतरीन है। इसमें आप चाहें तो 1/4 टीस्पून जो है मक्खन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो है मैंने वो इसमें ऐड नहीं किया है। 2 पिंच हल्दी ली है, 1 कप दूध लिया है, 2 लौंग, 1 काली मिर्च का दाना और 1 टीस्पून जो है वो हमने शुगर डाला है। अगर आप शुगर ना डालना चाहें तो आप शहद भी डाल सकते हैं। इसे कुछ देर पकाएं ताकि लौंग और काली मिर्च जो है उसका भी थोड़ा सा इसमें इफ़ेक्ट आ जाए। फिर इसके बाद आप इसे मग में लेके और गरम गरम इस्तेमाल करें। ये देखिए स्लो फ्लेम पे पक रहा है। ये कुछ देर और पकाएंगे इसे, फिर आप इसे मग में डाल के गरम गरम इस्तेमाल करें। अगर आप इसमें चाहें तो ताज़ा हल्दी जो अब विंटर में बहुत आसानी से अवेलेबल होगी, आप वो भी थोड़ा सा ग्रेट करके 1 टीस्पून 1 कप में डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने इसमें से लौंग और ब्लैक पेपर निकाला नहीं है, आप चाहें तो इसे निकाल भी सकते हैं। ज़रूर बच्चों को दें, रात को सोते टाइम फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, विंटर में तो बहुत ही ये सब चीज़ें होंगी, तो ये आपके लिए बेहतरीन है।